मॉर्निंग एवरीवन। और ये देखो जी मेरे पीछे कपड़ों का ढेर है। कल रात को मैंने ऐसे उठा के रख दिए थे, अब करूंगी आराम से इनको फोल्ड और रखूंगी सबकी अलमारी में। और चलिए मैं आपको करा देती हूँ सुबह के दर्शन। तो ये है जी सुबह का नजारा और ये आ गए हैं सूर्यदेव। मुझे लगा था कि हम लोग चाय पियेंगे, अब मिस्टर भंडारी चले गए हैं वॉक पे। गर्म पानी पी लेती हूँ और योगा कर लेती हूँ, सबसे बेस्ट है। और नाश्ता बनाएंगे आराम से और खाएंगे साथ में। हाँ जी, तो मेरा योगा भी हो गया है और मेरी छोटी मोटी एक्सरसाइज भी हो गई है। और ऐसा तो है नहीं कि किसी ने मुझे बोला है कि भाई तू कर, लेकिन ये है कि अगर हमें अपने आप को खुद को ठीक रखना है, फिट रखना है, तो हमें अपने लिए थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। कोशिश करिए, समय निकल जाता है। मैंने कई लेडीज क्या, मैंने अपनी ही फ्रेंड्स को ये कहते हुए सुना हुआ है कि यार हमें टाइम ही नहीं मिलता। अरे आप टाइम निकालोगे तो आपको टाइम जरूर मिलेगा। अगर वो सुन रही हैं तो प्लीज इस बात को ध्यान रखिएगा कि जैसे सुबह सब चले गए, 10 मिनट आप अपने आप को दो और शाम को थोड़ा टाइम वॉक के लिए निकाल लो, तो बस हो गया सेट। मेरा काम था आपको बताना, और अब आपने कैसे अपना टाइम मैनेज करना है ये है आपकी जिम्मेदारी। गुड आफ्टरनून एवरीवन। टाइम हो चुका है दोपहर के पूरा एक बज गया है और मैं अब नहा धो के अपना रेडी तो खैर क्या हूँ, बस बिंदी सिंदूर और थोड़ी सी क्रीम लगा ली है। बाकी वैसे रेडी तो मेरे को कहीं नीचे जाना होता तभी होती है, अदरवाइज हम घर पे ऐसे ही रहते हैं। घर भी मैंने पूरा सेट कर दिया है, आप लोग देख सकते हो। किचन भी मेरा पूरा सेट है और जी पीछे भी मेरे पूरा सेट है। अब मैं बनाऊंगी अपने लिए चाय और साथ में खाऊंगी आलू के पराठे। जी मैं ले आई हूँ अपने आलू के पराठे, आम का अचार, मुंह पानी आ रहा है, और चाय। और ये नोटबुक पेन तो मेरा आपको पता ही है रेगुलर साथ ही रहता है। तो जी काम मेरा हो गया है। अब बालों को लगाएंगे थोड़ी सी हवा, ताकि ये मतलब पसीने में ना बिल्कुल चिप खराब से हो जाते हैं, तो ये खराब नहीं होंगे फिर। और अब हम खाएंगे पराठा और चाय। सबसे पहले तो जी आप मारो एक चाय की सिप और ये आएगा आलू का पराठा और आम का अचार। मैंने ना इसमें से मनी प्लांट हटा के इसको लगा दिया है। मनी प्लांट हो रहा था लेकिन इसकी ग्रोथ बहुत कम हो गई थी अंदर आके ना। ये फिर भी अभी ठीक है, देखते हैं कितने दिन चलता है। एक्चुअली मैं हो गई हूँ रेडी, हम लोग दी के घर जा रहे हैं और आपको भी लेके चलेंगे। और देखो मैंने कान में पहनना भूल गई, अभी पहनती हूँ। हाँ जी, तो अब हो गए हैं हम पूरे रेडी, बस हमें लेना है दुपट्टा। और मिस्टर भंडारी बस मीटिंग से आने वाले हैं, उसके बाद हम चलेंगे साथ में। और पता है वेदर अभी थोड़ा बहुत चेंज हुआ है और मुझे थोड़ी सी खांसी शुरू हो गई है। मेरे को ना एलर्जी है। मेरे को जब मैं ना बहुत कोशिश करती हूँ कि मुझे खांसी स्टार्ट ना हो, क्योंकि एक बार अगर मुझे खांसी स्टार्ट हो गई ना फिर वो मुझे पूरा ठंड दिक्कत करती है। तो चलिए अब मैं थोड़ा गर्म पानी पीना शुरू कर दूंगी। सुबह मैं पीती हूँ लेकिन अब फिर शुरू कर दूंगी। तो चलिए हम तो है रेडी और चलते हैं अब साथ में। चलो जी अब हम दी के घर से वापस जा रहे हैं और आपको मिलते हैं घर चल के। चलो कोई नहीं, वो भी
तो जी हम लोग दी के घर से वापस आ गए और मैंने चेंज भी कर लिया है और अब मैं अपना थोड़ा बहुत लिखूंगी और आज का व्लॉग मैं यहीं एंड करती हूँ और आपसे मिलती हूँ कल एक नए व्लॉग में। तब तक के लिए पेड़ अवश्य लगाइए, बड़ों का सम्मान कीजिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।